नमस्कार, क्यू एंड एस स्टडी चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज जो जीओए टाइपिंग टेस्ट हुआ था 20 जुलाई को, तो उसका क्वेश्चन पेपर है ये। तो देख लो किस तरह से आ रहे हैं। मेक श्योर इससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिन्होंने नहीं किया है, और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें जो फर्स्ट टाइम अपीयर हो रहे टाइपिंग टेस्ट में। तो देखिए कुछ इस तरह से आ रहे हैं। अगर आप इसका PDF पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन करें। तो वीडियो पॉज करके आप देख सकते हो। तो सेकंड ये वाला है, देख लो। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें।